इस महीने दिल्ली एनसीआर का वेदर एकदम रोलर कोस्टर जैसा रहा है। पहले तो हमें गर्मी से थोड़ा ब्रेक मिला, थैंक्स उन सरप्राइज शावर्स को। और पता है क्या, मेट डिपार्टमेंट कह रहा है अपने रेनकोट्स हैंडी रखो, क्योंकि बारिश और तेज हवाओं का एक और राउंड आने वाला है। तो अगर बाहर निकलने का प्लान है, बेहतर है पहले आसमान और अपना वेदर ऐप चेक कर लेना। वो मत बनना जो बारिश में फंस जाए और फिर चाय वाले के छोटू से अम्ब्रेला के नीचे शेड ढूंढता फिरे।